गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी, वेलकम बैक टू दी अनदर सेशन। सो दिस इज नाउ लेक्चर नंबर 15 एंड दिस लेक्चर इंशाल्लाह आई विल गिव द रिवीजन फ्रॉम लेक्चर नंबर 7 टू लेक्चर नंबर 13। इन द फर्स्ट क्लास टुडे आई गिव द रिवीजन फ्रॉम लेक्चर 1 टू 6 एंड ऑल दोस लेक्चर्स वर वेरी इंपॉर्टेंट एंड नाउ द लेक्चर्स व्हिच आई एम the revision of the lecture which I am giving you right now, these are also very important. So let's start. In class lecture number 7 we talk about polysemy. And what is polysemy? Of course we have discussed polysemy earlier briefly. Polysemy means multiple meanings. A word has more than one meaning, and that is called in semantics polysemy. So polysemy is concerned with the way words often have a number of different meanings. For example, the word go has more than 60 meanings. I have already shown you. So some of them are given in the next slide. So like this, you can see here, almost 10 to 12 meanings I am giving you. I have to go to UK on business. Here it means visit. She went on Facebook and change our relationship status, and here go means look at. Half an hour went past while we were sitting there, so here it means past. As you had it gone here, so here it means stopped existing. Where does this road go? Here go means lead. This clock doesn't go. Here it means work, doesn't work. The old sofa will have to go. Here go means get rid of. You can't take your money with you when you go. जो नॉर्मली हम दुनिया कहते हैं, अगर जब आप दुनिया से जाएंगे तो पैसा साथ नहीं लेके जाएंगे, पैसा कवर में साथ नहीं ले जाएंगे, तो यहाँ पे गो मीन्स डाई, ठीक है। और ये एक बेहतर वर्ड है देन सेइंग डाई। सो यू कांट गो, यू कांट टेक योर मनी विद यू व्हेन यू गो। आई डोंट नो वेयर द मनी गोज, इट इज स्पेंट। सो मुझे नहीं समझ में नहीं आ रहा पैसा जाता कहाँ है। उर्दू में हम कहते हैं ना यार, समझ में नहीं आ रहा पैसा जाता कहाँ है। तो अंग्रेजी में भी आप गो का इस्तेमाल इस मीनिंग में कर सकते हैं। आई डोंट नो वेयर द मनी गोज, I don't know where the money is going. So it means where the money is being spent. This is called polysemy. One word having more than one meaning. Then not only words have more than one meaning, but words have more than one function. We must understand this thing that words not have multiple meanings, but they also have multiple functions. In case that the functions bhi hote hain. For example, you can see here, word FAST, fast. Fast is not only a verb, it is also a noun, it is also an adjective, and it is also an adverb. I'm fasting today. Here it is, it means maine roza rakha hua hai. It is used as a verb. I have a fast today. Here it is used as a noun. He is a fast bowler. Here fast is used as an adjective. And he bowls fast in ODI matches. Here fast is used as an adverb. So you can see over here, one word has more than one functions and one word has more than one meanings, and this is called in semantics polysemy. Then we have homonyms, homographs and homophones. Homographs are words which are written in the same way but have different meanings and may be pronounced differently. Again, homographs are words which are written in the same way but have different meanings and may be pronounced differently. I read in bed each night. Yeah, here you will pronounce read as read, but in the next sentence, I read War and Peace last year. Here you will have to pronounce it read. So read, spelling wise, all the forms are same. But when you pronounce past form of read, then you have to pronounce it read. It is not read. So same spelling, but different pronunciation. And meaning all same. Homophones, be homonyms mein aate. Homophones are words with different meanings, but pronounced in the same way. And spelled differently. So meaning different, spelling different, but pronunciation same. For example, he took a bow and bow, the bow of tree. Meet
एक meat meat it means गोश्त and mwet meat they both are pronunciation wise same but have different meanings and different spellings wwek week and weak week एक भी double wwek week means हफ्ता and weak week means कमजोर male mail male आपको कहते हैं and male male जो है से कहते हैं क्या कहेंगे जेंडर में जो है इस्तेमाल होता है सो होमोनम्स मींस होमोग्राफ्स एंड होमोफोन्स फिर हमने उसके बाद पढ़ा था इफ यू रिमेंबर एम्बिग्विटी ये एक और इंतहाई अहम चीज है इन सेमेंटिक्स देयर आर मेनी सेंटेंसेस इन आवर एवरीडे लाइफ इन लिटरेचर इन पोएट्री इन फिक्शन इन नॉवेल इन यू नो अदर टाइप्स ऑफ लिटरेचर वेयर यू विल फाइंड एम्बिग्विटी So it is the state of having more than one possible meaning. जहाँ पे मतलब एक से ज़्यादा possible meanings होती हैं. These meanings are different from each other and have no close schema in common. और ऐसा भी नहीं कि एक दूसरे से बहुत close हो meanings wise. So that is why a single expression may lead to multiple interpretations. और एक single expression है उसके एक से ज़्यादा interpretations की जा सकती हैं. A lot of humor depends on ambiguity. ह्यूमर का जो दारोमदार है वो भी एम्बिग्विटी बहुत है यानी कि जो लोग मजाक करते हैं फन क्रिएट करते हैं या तो उनको ह्यूमरस वो ह्यूमर का इस्तेमाल करते हैं सो लॉट्स ऑफ ह्यूमर डिपेंड्स ऑन एम्बिग्विटी इनकरेक्ट चॉइस ऑफ वर्ड्स लीड्स टू एम्बिग्विटी फॉर द रीडर बाजू का जैसा होता है कि हम इनकरेक्ट जैसे मैंने आते ना ओपन द फ्रेन तो ये भी ह्यूमरस हो गया व्हाई बिकॉज इट इज लीडिंग टू एम्बिग्विटी अगला ये भी समझ रहा है कि यार उस पंखे को पेचकस से खोल दें और अगला ये भी समझ रहा है कि यार जो है ये बंदा थोड़ा गलत बोल गया ये बोलना ही चाह रहा है कि पंखा बटन दबा के ऑन करना है ठीक है हम उर्दू में देख रहे हैं पंखा खोल दो तो अंग्रेजी में हम लोग जो है दो तरह आपके पास मीनिंग आ रही है टू इंटरप्रिटेशंस वन इज रॉन्ग एंड सेकंड इज करेक्ट समटाइम वी हैव टू चेंज सम ऑफ द वर्डिंग इन द डॉक्यूमेंट टू रिजॉल्व द एम्बिग्विटी सो हाउ डू वी रिजॉल्व दिस एम्बिग्विटी के साथ एम्बिग्विटी को हम खत्म कर सकते हैं बाय चेंजिंग in the wording of the documents now there are different types of ambiguity like lexical ambiguity jiska taluk word level par hota hai the structural ambiguity it is related to structure transformational ambiguity this is related to the transformation of a sentence a paragraph and the scope ambiguity these are four types of ambiguity so in ambiguity the lecture which is about ambiguity and the handout which are about ambiguity you can find these types or kinds in detail फिर हमने पढ़ा था एक और another thing that is related to semantics presupposition is again a very interesting topic that is related to our everyday life that is related to our text that is related to our reading so what is presupposition it is something that a person believes to be true and he uses as the beginning of an argument even though it has not been proved मतलब बाज होता है ऐसा होता है कि हम presuppose करके बहुत सी चीजें जानने की कोशिश करते हैं For example, there is a sentence, Tom's sister bought two apartments. ये जुमला है, Tom's sister bought two apartments. इस जुमले से हमें क्या समझ में आया? When we say this sentence, what do you understand by this sentence? Can anyone tell me? क्या suppose आपको क्या चीज़ें इससे समझ में आ रही है? Presupposition के मतलब जो आपको उससे समझ में आ रही है, derive कर रहे हैं आप. What do you think about this? What do you get from this sentence? As a student of semantic. सर यही समझ आ रहा है कि जो टॉम की सिस्टर है वो वेल्थी है इसीलिए उसने दो अपार्टमेंट्स खरीद लिए हैं ये भी हो सकता है कि वो मैरिड है कितने हमें मिल रही है कि एक तो ये कि इफ समबडी सेज दैट आई हैव बॉट टू अपार्टमेंट्स इट मींस दैट पर्सन इज नॉट अ पुअर पर्सन एक तो चीज क्लियर ये होगी कि वो गरीब बंदा नहीं होगा जो अपार्टमेंट खरीद सकता है घर खरीद सकता है इट मींस दैट पर्सन इज नॉट अ पुअर ही मस्ट बी मिडिल और अपर मिडिल क्लास और ही विल बी अ वेल्दी पर्सन ठीक है ये चीजें समझ आई फिर हमें दूसरी चीज समझ में आई कि टॉम की एक बहन है टॉम की एक बहन है ठीक है तो तभी उसने कहा कि टॉम किसी ने कहा कि टॉम की बहन ने जो है वो खरीदा है दो अपार्टमेंट्स खरीदे हैं ठीक है और वो अमीर या पैसे वाली खातून है ठीक है एक चीज और समझ में आई है कि भाई टॉम की बहन का अपना घर है अब वो मतलब अगर किराए पे रह भी रही है तो वो अपनी मर्जी से रही है लेकिन उसका अपना घर है क्योंकि बॉट से मुराद ये होता है कि आप चीज़ को खरीद रहे हैं अपनी और आपकी मिल्कियत में आ जाएगा सो वी कैन गेट 3 to 4 थिंग्स फ्रॉम दिस पर्टिकुलर सेंटेंस एंड दिस इज व्हाट वी कॉल
presupposition. This is very commonly used जब पुलिस वाले जो है वो मुजरिम मुलजिम से कुछ उगलवाना चाहते हैं तो वो presupposition में बहुत सी चीजें डाल देते हैं, उसके बाद पूछते हैं तो वो जवाब देते हैं और फिर पता चल जाता है कि भाई ये बंदा वहाँ पे था. This father is a retired army officer. जब हमने ये कहा इस फादर इज अ रिटायर्ड आर्मी ऑफिसर, इसका मतलब कि इसके वालिद साहब ने अच्छी खासी सर्विस की है आर्मी में. ठीक है, रिटायर्ड हमेशा वही होता है जिसकी अच्छी खासी सर्विस होती है. कभी भी ऐसा नहीं होता दो साल बाद वो रिटायर्ड हो जाए या तीन साल बाद, आप छोड़ सकते हैं बट यू कैन नॉट बी कॉल्ड रिटायर्ड बिकॉज आफ्टर रिटायरमेंट यू गेट ऑल द फैसिलिटीज. सो रिटायरमेंट इज आफ्टर अ सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम. सो इट मींस हिज फादर मस्ट हैव स्पेंट अ कंसीडरेबल अमाउंट ऑफ टाइम इन द आर्मी एंड ही रिटायर्ड गॉट रिटायर्ड एज अ एज एन ऑफिसर. सो मेनी थिंग्स वी कैन सपोज फ्रॉम वन सेंटेंस. इसीलिए कहा जाता है कि जब आप बोलें तो बहुत सोच के बोलें क्योंकि आपका जो जुमला है वो बहुत से और भी मीनिंग बता देता है. हर एक की समझ में नहीं आएगा क्योंकि ज़्यादा हर एक का लेवल वो नहीं होता, लेकिन जब इस लेवल पर होता है या आप किसी पढ़े लिखे शख्स से बात करें तो उस सूरत में यू मस्ट बी वेरी केयरफुल अबाउट योर सेंटेंस. दैट इज़ आवर फर्स्ट थिंग देन स्पीक. Entailment we see ki ek cheez hai ki it is what logically follows from what is asserted in the utterance. These are what Shakespeare speakers have presupposition while sentence. Lot of speakers have entailment. Entailment nahi wo karte lekin presupposition wo log kar rahe hote, lekin entailment se jumle se khud hi aa jata hai. Misal ke taur par the president was assassinated. Jab aap kahenge president assassinate hua to isse murad kya hai, president was now the president is dead. Assassinated, हमने जब कहा तो उसका मतलब है प्रेसिडेंट अब नहीं है, मर चुका है क्योंकि उसे assassinate कर दिया गया. Assassinate कहते हैं कत्ल कर दिया गया. पॉलिटिकल लिए किसी को आप कोई कत्ल करता है तो वो assassinate कहलाता है. तो ये entail क्या कह रहा है, the president is dead. So types of presupposition भी आपको बताई थी. फिर remember existential presupposition, factive presupposition. Then non-factive, lexical, structural, counter-factual presupposition. So ये सब आप देख लीजिएगा. These are there. Then what is inference? It is very important in reading. When you read something, so you must know about inference as well. Text में inference की बहुत ज़रूरत पड़ती है. So inference is an additional information used by the listener to create a connection between what is said and what must be meant. For example. In a restaurant, one waiter can ask another, "Where is the pakoda sitting?" जैसे आपको मैंने मिसाल दी थी कि हम लोग कुछ लोगों के कुछ नाम बना लेते हैं, यार ये कहाँ बैठा हुआ है, तो receive क्या reply? He is sitting by the door. अब ये inference है और उसको दोनों जानते हैं. अगर ना जानता हो तो बोलेगा pakoda कौन है भाई और कहाँ से आया, pakoda कहाँ बैठ सकता है. So if you are studying linguistics, you must ask some, "Can I look at your Shakespeare?" So get the response, "Sure, it is on the shelf over there." So the above mentioned examples make it clear that we can use names associated with things or we can refer to people and use names of the people to refer to things. The key process here is called inference. So just kind of process kehlata hai, wo inference kehlata hai. So hamare aap bahut se logon ne naam rakhe hote hain, theek hai, jaise bahut se logon ne naam rakhe hote hain to usse aap infer kar rahe hote hain aur ye pata chal jata hai kyunki wo us naam se jana jata hai, pehchana jata hai. Example further, he will die of thirst today. You know, यार मर जाएगा आज यार ये प्यास से. हालांकि मरता वरता नहीं, हम सिर्फ ये इसको इन्फर कर रहे हैं कि यार उसको ये मसला हो रहा है. He will eat the entire day of biryani. Sorry, these are the examples of hyperbole. इसके बाद हम लोगों ने पढ़ा था hyperbole. Let me set it. Hyperbole. What is hyperbole? In normal everyday life, we say exaggeration. Urdu mein mubalagha aa raha hai kehte hain. Bahut aam hai iska istemal. In everyday life, we do it very commonly. In literature, it is very much used. So it is also a figure of speech in which author or speaker purposely and obviously exaggerates to an extreme. Bahut aage tak wo exaggerate karte hain. It is used for emphasis or as a way of making a description more creative and humorous. It is important to note that hyperbole is not meant to be taken literally. Hyperbole ko aap literally nahi le sakte, yaad rakhiyega, usko literally mat lijiyega aap.
अभी एक जलसा हुआ, जलसे में ज्यादा 30-40 हजार लोग होंगे, तो भाई सियासतदान कहते हैं हमारे जलसे में लाखों लोग शामिल थे। जाके गिन तो लो, उस ग्राउंड में उस जगह में लाखों लोग आ नहीं सके, लेकिन वो एग्जैजरेट कर रहे होते हैं, लाखों लोग शामिल थे। ठीक है, इस तरह से बहुत सी जगह पे हम एग्जैजरेट, याद आपको 1000 मरतबा तो समझा दिया कि है 1000 मरतबा क्या होता है, 2-3 मरतबा ही समझाया होगा, लेकिन उसको एग्जैजरेट करके उन्होंने कह दिया 1000 मरतबा। तो इन सिमेंटिक सिटी इज कॉल्ड हाइपरबोली। फॉर एग्जाम्पल दैट सूटकेस वेट अ टन, तो आप ये कहते यार तुम्हारा सूटकेस का वजन तो 1 टन है भाई, वो तो टन नहीं है भाई, वो थोड़ा सा ज़्यादा होता है, तो उसको वो बढ़ा चढ़ा के बयान करते हैं और कहते हैं कितना ज़्यादा है, उससे मुराद ये कि बहुत ज़्यादा है उस सूटकेस के एतबार से। देन देर आर सम एग्जाम्पल्स, ही विल डाई ऑफ थर्स्ट टुडे, वो इतनी प्यास लगी है मर जाएगा, हालांकि मरता नहीं लेकिन वो उसे एग्जैजरेट कर रहा है, तो इतनी ज़्यादा प्यास लगी है। ही विल ईट द एंटायर डे ऑफ बिरयानी, अबे पूरी देख खाएगा क्या, हम कहते ना, तो वो एग्जैजरेशन में शुमार हो रहा है, देख तो नहीं खाएगा लेकिन ये बहुत ज़्यादा नॉर्मल बंदों के मुकाबले में खाएगा। आई हैव टोल्ड यू 100 टाइम्स दैट ही विल नॉट कम टुडे, 100 टाइम्स डजंट मीन दैट 100 टाइम्स, आप इसके लिटिल मीनिंग में समझेगा, इट मीन दैट मेनी टाइम्स। I've emailed you 50 times but you gave no reply. So here 50 times doesn't mean 50 times, it means that many times. There were 1 million people in the protest. 1 million people in the protest. Yani ke 1 lakh log protest mein the, halanki 1 lakh log nahi the. He scores a century in every match. Ye bhi exaggeratedly kaha jata hai kya har match mein century maar dala hai, ki aisa nahi hai, har match mein kaun maar sakta hai, bas ye ki zyada centuries uski hain तो इसीलिए कहा जाता है, और अच्छे खास अच्छे अच्छे मैचेस में उसे सेंचुरी स्कोर की होती है, इसीलिए कहा जाता है कि हर मैच में सेंचुरी करता है। तो ही पिक्स अ विकेट ऑन एवरी डिलीवरी, ऐसा कौन है जो हर गेंद पे विकेट ले ले, जिससे मुराद है कि वो ज़्यादातर विकेट्स लेता है और ज़्यादातर प्रोमिनेंट है इस हवाले से। सो एग्जैजरेटेडली इट इज सेड दैट ही पिक्स अप अ विकेट ऑन एवरी डिलीवरी। सो हाइपरबोली इट इज कॉल्ड हाइपरबोली, इट इज वेरी कॉमन इन लिटरेचर। फिर प्लेजरिज्म के बारे में आपको बता दें, फिर रिमेंबर अबाउट प्लेजरिज्म, प्लेजरिज्म इज अ वेरी very important for students that they should remember, they should learn about plagiarism, because many time it happens that we do not know about plagiarism and we commit plagiarism, hame pata hi nahi hota hum plagiarism commit kar chuke hote hain, and later on we are in trouble. Research mein iska bahut zyada masla hota hai, plagiarism pakda mein aa jata hai, aur us bande aise aise students hain jinke pure pure thesis ya kai cheezon ko reject kar diye gaye, doctor banne ke baad bhi ye cheeze unka peeche nahi chhodti. So this is very important that we must know about plagiarism. Plagiarism is the act of using someone else's ideas, words or thoughts as your own without giving credit to the other person. Agar aap so credit de de uska naam mention karte hain, source mention karte hain, to plagiarism nahi hogi. But when we don't do this thing, then it becomes plagiarism. When we give credit to the original author by giving the person's name of the article and where it was posted, printed, so we are citing the source, and this is not called plagiarism. Plagiarism is when you do not include this information in your paper. जब आप इन चीजों को अपने पेपर पर include नहीं करते, that is called plagiarism. There are other forms of plagiarism as well, such as reusing a paper and having someone else write for you. आप reuse कर रहे हैं या आप किसी से लिखवा रहे हैं या किसी से काम करवा रहे हैं, तो plagiarism होता है. Exam में भी अब जैसे assignment में भी बहुत सारे cases सामने आए जिसमें देखा गया कि match हो रहे थे assignments और ऐसा लग रहा था कि इन्होंने आपस में शेयरिंग की हुई हो, सो दिस इज ऑल्सो प्लेजरिज्म। या आप किसी से असाइनमेंट, किसी ने स्टूडेंट ने किसी दूसरे से असाइनमेंट करवा लिया, असाइनमेंट में तो चीटिंग बहुत आसानी से हो रही है, ठीक है, तो क्या उस सूरत में दिस इज कॉल्ड प्लेजरिज्म। टाइप्स ऑफ प्लेजरिज्म, सो इन टाइप्स ऑफ प्लेजरिज्म वी हैव डायरेक्ट प्लेजरिज्म, मोजाइक और स्ट्रक्चर प्लेजरिज्म, सेल्फ प्लेजरिज्म, एक्सीडेंटल प्लेजरिज्म, ऑथरशिप प्लेजरिज्म जिसमें ऑथर ही कोई और होता है और आप उसका वो आपको काम करके देते हैं, एंड यू डू इट, सो दिस इज कॉल्ड ऑथरशिप प्लेजरिज्म। सो दीज आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्लेजरिज्म। देन इंपॉर्टेंस ऑफ अवॉइडिंग प्लेजरिज्म, प्लेजरिज्म को की अहमियत क्या है उसको अवॉइड करने की, सो रिमेंबर प्लेजरिज्म इज कंसिडर्ड टू बी अ वायलेशन ऑफ एकेडमिक इंटीग्रिटी एंड अ ब्रीच ऑफ जर्नलिस्टिक एथिक्स। It is subject to sanctions such as penalties, suspension, expulsion from school or work, or substantial fines and even incarceration. Remember, अगर plagiarism पकड़ा जाए तो बाज़ औक़ात तो degrees तक cancel हो जाती हैं, thesis cancel हो जाते हैं, job से निकाल दिया जाता है, journalism में जब उसको उस field से निकाल दिया जाता है, आप जिस इदारे में हैं उस इदारे से आपको निकाल दिया जाता है। इसकी मिसाल ऐसे जैसे किसी की डिग्री जाली हो जाए, आप अंदाज़ लगा लें MNA कितने हमारे यहाँ MNA से जिनकी डिग्री जाली निकली गई और उनको वो MNA से भी ना सिर्फ not only did they lose their MNA seat but they also were
आई थिंक सस्पेंडेड फॉर 5 years और 6 years बैन उन पे लग गया. ठीक है, वही हाल यहाँ पर भी होता है. इफ यू डू प्लेजरिज्म रिमेंबर, याद रखेगा, करना तो बहुत आसान है लेकिन बाद में जो उसके ऊपर सजाएं मिलती है आप सोच भी नहीं सकते. इसकी सजा ऐसे नहीं होगी आपको जेल में डाल देंगे और चिट्ठी पिसवाएंगे या क्या कहते हैं कोई सजाए मौत हो जाएगी, ऐसा की चीज़ नहीं होती. इसमें ये सजा होती है कि आप फील्ड से आपको निकाल दिया जाएगा, आप जिस इदारे में उससे निकलवा दी निकाल दीजिएगा, आप पे छाप लग जाएगी कि फिर आप कहीं और जाके जॉब हासिल नहीं कर सकेंगे, आप पर बदनामी का एक दाग लग जाएगा, आपकी डिग्री कैंसिल हो सकती है. देयर आर मेनी अदर सच टाइप्स ऑफ फाइंस और पेनल्टीज, दैट इज व्हाई वी शुड अवॉइड प्लेजरिज्म. इट इज अ वेरी डिस्ट्रक्टिव थिंग फॉर आवर एकेडेमिक करियर एंड फ्यूचर. स्टूडेंट्स से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप प्लेजरिज्म से बचें. प्लेजरिज्म की काइंड्स आप पढ़ लीजिएगा डिटेल में, आई हैव गिवन यू एंड इंशाल्लाह वेरी सून आई विल प्रोवाइड यू. दिस वीक इंशाल्लाह आई विल ट्राई टू गिव यू. मैं लास्ट वीक लेके आता फ्राइडे को, बट देयर वाज अ हॉलीडे, बट दिस वीक आई हैव इंटेंशन टू bring you know the hard copies as well, so you can get hard copies from the office of English department. Madam Faryal sahab le lijiyega, soft copies bhijwa chuka hu, dosto aap padhiyega and try to avoid plagiarism. It is a serious ethical offense, ye bahut hi serious akhlaqi jurm hai. Fir uske baad humne padha tha what is metonymy. Metonymy is again a very interesting thing in semantics. Deals with meanings or relatedness of meaning found in polysemy. यानी कि same meaning in polysemy but essentially based on similarity. The head of a company is similar to the head of a person. जैसे हम कहते हैं ना company का head, वो ऐसे ही है जैसा एक इंसान का अफसर है उसके ऊपर. जैसे सर इंसान का जो है वो पूरे body को control करता है, इसी तरह से company का जो head है वो पूरे company को control करता है. There is another type of relationship between words based simply on a close connection in everyday life. वो कौन सा है? For example, container. मैं आपके पास है bottle water, can juice. अब हम के मैंने कहा यार उससे वो एक बोतल पी जाएगा आराम से, या दो बोतलें पी जाएगा. शादी ब्याह में हम लोग जाते हैं ना, कहते हैं कम से कम दो बोतल रख पाएं. तो बोतल तो कोई नहीं पीता, बोतल कहते हैं लिक्विड है उसे पिया जाता है. बट वी नॉर्मली से बिकॉज इट इज अंडरस्टूड समझ में आता है, तो he has drunk 2 Pepsi. I am drinking one can. I have bought 4 wheels. ठीक है, 4 wheels means car. He has bought a roof. ये ना उसकी अपनी छत नहीं है. छत से मुराद क्या? उसका अपना घर नहीं है. तो छत यहाँ पे metonymy कर रहा है किसका? House का. Using one of these words to refer to the other is an example of metonymy. Example of metonymy further, you can see the pen is mightier than the sword. I am reading Shakespeare. Walls have ears. Dummies and mummies are sitting in the class. मैंने आपको बताया था कि जो स्टूडेंट बोलते नहीं है, पार्टिसिपेट नहीं करते, मेंटली भी एब्सेंट रहते हैं, तो उनको डमीज और ममीज ही कहा जाता है. डमीज कहते हैं वो जो दिखने में ओरिजिनल लगता है लेकिन ओरिजिनल नहीं होता. ममीज वो होते हैं जो कि मतलब ये कि बिल्कुल लाश की तरह बने बैठे होते हैं, यानी कि कुछ बोलते नहीं है, सुन रहे हैं लेकिन बोल कुछ नहीं रहे और बस पार्टिसिपेशन नहीं है. सो डमीज एंड ममीज आर सिटिंग इन द क्लास. नॉलेज इज द बेस्ट वेपन. अब ज़ाहिर है नॉलेज को टूल दिए लेकिन ये एक बेहतरीन हथियार है. तो वी अंडरस्टैंड व्हाट नॉलेज मींस. आई हैव बॉट अ 4 व्हील. सो हियर 4 व्हील मींस अ कार. व्हाट आर यू डूइंग? ही इज योर राइट हैंड. ये तुम्हारा दाया हाथ है. दाया हाथ से मुराद क्या है? सबसे अहम आपका बंदा है ये. सो दीज ऑल आर द एग्जाम्पल्स ऑफ मेटोनिमी. Importance of metonymy. So as I told you, associative and referential thinking are so natural to us. Yeah, it's so natural that metonymies can be found and understood frequently in everyday language, literature, and pop culture. They allow for brevity. Metonymy की वजह से हम brevity यानी इख्तिसार से चीजों को बयान कर सकते हैं by replacing list within associated category. बाज़ औक़ात काफी अल्फाज़ों को हम replace करके metonymy का इस्तेमाल कर देते हैं. ठीक है. They summarize complicated processes or programs with shortened word phrases. Complicated processes या programs होते हैं, उनको shortened phrases के साथ ये क्या कर देते हैं? Summarize कर देते हैं. They emphasize the most important and defining characteristics of the subject, such as Margherita or for a Margherita pizza. जैसे मैंने कहा यार चलो मैं क्या कहते हैं McDonald's चलते हैं. McDonald's से मुराद ये कि McDonald's का जो restaurant उस पर चलते हैं. Then we studied wordplay. So wordplay normally means play with words, and wordplay has all these techniques. It is a clever and witty use of words and meanings. जब हम words को cleverly और witty तौर पे इस्तेमाल करते हैं, so this is what we call wordplay.
Now, wordplay involves using literary devices and techniques like consonants, assonance, spelling, alliteration, onomatopoeia, rhyme, acronym, pun, and slang to form amusing and often humorous written and oral expressions. So, using wordplay technique depends on several different aspects or rhetoric like spelling, phonetics, semantics, etc. Sometimes we change spelling, sometimes we change pronunciation, sometimes we use wrong, incorrect words. And by doing this thing, we do what? We change the meaning, we play with words. Examples, aapke samne kuch, do you take interest in interest? Can you, can as a can alliteration? How is calling me a doctor, ambiguous sentence? How do you do? Iska jawab bada interesting hota hai. Theek hai? Woh bhi how do you hota hai. How are you? How are you? अब ये हम लोगों ने उर्दू में बोला है कि हाउ आर यू, हाउ आर यू, हाउ आर यू, आप किसी की हाउ आर यू, तो बोलेगा आई एम फाइन, बोलेगा पूछा मैं ये पूछ रहा हूँ आपसे कि हाउ आर यू, हाउ आर यू, तजी बोलते ना हाउ आर यू, तो मैंने क्या किया इसकी प्रोनंसिएशन को चेंज कर दिया तो ये थोड़ा सा ह्यूमरस बन गया, हाउ आर यू, तो हाउ आर यू, हाउ आर यू, ही इज अ मैंगो मैन हियर, आई हैव चेंज्ड विद प्लेइंग विद वर्ड मैंगो बिकॉज मैंगो ऑल्सो मीन्स कॉमन सॉरी मैंगो के मीन्स है आम और उर्दू वाला आम जो है उसको मैंने इससे कर दिया आई एम जस्ट प्लेइंग विद वर्ड्स अ मैंगो मैन बुलेट्स आर वॉकिंग इन द प्रेजेंट वेरी क्लियर एग्जांपल ऑफ प्लेइंग विद वर्ड्स थ्रू योर बॉडी ऑन द सोफा मजाक में आप किसी से कह सकते हैं बंदा जब थका हुआ होता है तो जाहिर आसान आराम से सोफे पे थोड़ी बैठेगा वहाँ पर गिर जाता है आपने कहा थ्रो योर बॉडी ऑन द सोफा नाउ तो यू आर प्लेइंग विद वर्ड्स Different techniques of using wordplay like polysemy, acronym, alliteration, assonance, idioms, pun. Idioms ka istemal kar sakte hain, pun, spelling, rhyming ka istemal kar sakte hain, just like can you, can other, can again. So by doing, and there are many other ways, there are many other techniques through which you can use, you can play with words. What is the importance of wordplay? So wordplay's use extends far beyond jokes and humor. You can use jokes. Humor. It makes language more unique, interesting, and more witty and amusing than using standard words and phrases. It has had an important role in rhetoric going as far back as the classics of literature and philosophy, from Plato to Shakespeare. Sab ki jagah, sab mein aapko milega. It is a huge part of all languages and cultures and all over the world. Remember, all over the world, used not only by talented writers, speakers, and storytellers, but all people of all ages. Yani ki kisi ke liye isme ऐसा नहीं कि चंद लोग इस्तेमाल हर कोई इस्तेमाल करता है टैलेंटेड राइटर्स हो हाँ वो स्पीकर हो या स्टोरी टेलर हो कोई भी हो एवरीडे लाइफ में दे ऑल यूज वर्ड प्ले व्हेन चिल्ड्रन टेल स्टोरीज और जॉक्स दे आल्सो यूज वर्ड प्ले इज दिस क्लियर सो दिस इज व्हाट वी हैव फ्रॉम लेक्चर नंबर 7 टू लेक्चर नंबर 13 Now, if you have any question, you can ask it, please. Sir, आपने बताया bullets are walking in the Sir, ऐसे हम कह सकते हैं bullets are walking in the hospital of Lyari. Tablets are walking in the hospital of Lyari. Tablets are walking, गोलियां चल रही in the hospital of Lyari. आप कुछ भी कह सकते हैं भाई. यही तो है wordplay. कि आप उसको अपने cultural aspects के तहत उसको change कर रहे हैं. जैसे मैंने आपसे कहा कि आपने देखा होगा यू मस्ट हैव वॉच कॉमेडियंस जो होते हैं बाद अवकात वो लैंग्वेज को मतलब ये कि मोनोपोली कर रहे होते हैं एक्सप्लॉइट कर रहे होते हैं फॉर देयर जॉक्स और फॉर देयर फन देखा होगा आपने गलत प्रोनाउंस करके और गलत मतलब ये कि स्पेलिंग करके वो इस तरह से कर रहे होते हैं तो दिस इज़ वेरी कॉमन दिस इज़ कॉल्ड वर्ड प्ले और ये वही कर सकता है जो इन चीज़ों के बारे में जानता है जिसको इन चीज़ों का नहीं पता होगा तो वो क्या करेगा वो तो फिर वही करेगा जो उसने सीखा या जो उसने उससे हो जाता है लेकिन जो उसको प्रॉपरली करेगा वो उसको जानता होगा कैन यू कैन एज अ कैनर कैन कैन अगेन हम लोग ये टंग ट्विस्ट अपने स्टूडेंट को सिखाते थे इन लैंग्वेज क्लासरूम कहते थे कि आप इसको इसको आपने एक ही सांस से बोलना है आइसक्रीम यू स्क्रीम ऑफ योर स्क्रीम फॉर आइसक्रीम ठीक है तो इसमें आपके पास क्या एक ही साउंड बार बार आ रहा है तो जिसकी बोलने में प्रॉब्लम होती थी स्पीच के वाले से तो उनको टंग ट्विस्टर दिया जाता था कि आप इन टंग ट्विस्टर को एक ही सांस में बोलना होगा So what play with words? Word play. You know, don't eat my mind.
डोंट ईट माई ब्रेन. अब वो ईट तो नहीं कर रहा ना, समझने वाला समझ गया कि he's saying yeah, don't disturb me, you are disturbing me too much. तो ये आप क्या कर रहे हैं, यू आर प्लेइंग विद वर्ड्स. Yes, any other question? सर आपने प्लेजरिज्म के बारे में बताया कि प्लेजरिज्म जो है वो नहीं करना है, उससे मतलब काफी ज्यादा हद तक जो है बंदा परेशान हो जाता है आगे जाके प्रॉब्लम्स. बहुत ज्यादा मैं आपको बता रहा हूँ कि अभी भी आप देखिएगा, आपने सुना भी होगा, अभी भी बहुत से ऐसे डॉक्टर्स हैं, प्रोफेसर्स हैं, इवन वो बड़े बड़े ओहदों पर आ जाते हैं फिर भी उनके खिलाफ केसेस हो रहे होते हैं. क्यों हो रहे होते हैं? क्योंकि उनका कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ है जिसकी वजह से वो अभी भी उस पर कैसे चल रहे हैं. मैंने कईयों को देखा है कराची यूनिवर्सिटी जैसे बड़ी जामियात में वो बड़े बड़े ओहदों पर रहे तो उनके खिलाफ केसेस चल रहे हैं प्लेजरिज्म के, उनकी डिग्रीज के ऊपर सवाल निशान चले जाते हैं. सो प्लेजरिज्म इज समथिंग दे डील्स विद इट. लिटरेचर में रिसर्च में बहुत होती थी, अब का मुझे नहीं पता, अब कम होगी क्योंकि अब तो बहुत ज़्यादा यू विल फाइंड एडवांसमेंट इन दिस फील्ड कि आपको ऐसे ऐसे सॉफ्टवेयर डाल उस पर डालो तो प्लेजरिज्म सामने आ जाता है. पहले जरा ये कम था, इतनी मतलब ये ट्रांसपेरेंसी कम होती थी, बहुत मुश्किल होता था, बट नाउ थिंग्स आर वेरी मच एडवांस. तो पहले के लोगों ने जो किया था तो फिर आज बेचारे फंसे हुए जिन्होंने वाकई प्लेजरिज्म किया होगा, या जो मतलब ये कि नहीं, बहुत से लोगों को पता नहीं होता, बहुत से लोग जानबूझे करते, बहुत से लोगों को पता नहीं होता, अनोइंगली कर जाते हैं. ये सब इसमें आपको लिखा हुआ मिलेगा. तो उनकी डिग्रीज कैंसिल हो जाती है, उनकी जॉब्स उनसे चली जाती है, उनका उनके ब्लैक मार्क करियर पे ब्लैक मार्क कर जाता है और उस फील्ड से उनको बाहर कर देते हैं बिकॉज ऑफ प्लेजरिज्म. ये किस्म का धोखा है, दिस इज कॉल्ड चीटिंग. जब आप चीटिंग करेंगे तो आप उस फर्म को या कंपनी को या उस अदारे को या उस ऑर्गेनाइजेशन और कॉलेज स्कूल को आप क्या फायदा पहुँचाएंगे. तो सर हम प्लेजरिज्म को अवॉइड करने के लिए आपने कहा साइटेशन करेंगे तो मतलब फिर प्लेजरिज्म के जिम्मे में नहीं आएगा. तो सर साइटेशन किस तरह से करनी है ये थोड़ा सा बता. अभी आप देखें ना, आई हैव सीन मेनी स्टूडेंट्स व्हेन आई चेक देयर असाइनमेंट्स और देन आई चेक देयर कॉपीज, सो आई फाइंड दैट दे राइट. अब एग्जाम्स फिजिकल जो होते हैं उसमें एग्जाम्स में कई स्टूडेंट्स को मैंने देखा और पकड़ा और बाकायदा उनको बताया कि आपने ये जो कोटेशन साइट की है ये कहाँ है. वो पहले तो उन्होंने आए बाएं शायद की, उसके बाद वो बता नहीं पाए क्योंकि कोटेशन थे ही नहीं, सिर्फ इन्वर्टेड कॉमर्स लगा के अंदर उन्होंने खुद अपनी तरफ से कुछ लिख दिया. ठीक है, उन्होंने सोचा कि टीचर ने देखना है इन्वर्टेड कॉमर्स लगे हैं तो कोटेशन होगी बस, और गलत कोई भी पेज नंबर डाल दिया. जब मैंने उनसे कहा यार ये जो मैं पढ़ रहा हूँ मुझे पता है एक लिटरेरी फिगर राइटर जो अदबी राइटर उसकी तहरीर कैसी होती है और आपकी तहरीर क्या है, दोनों का पता है. ठीक है, आपकी तहरीर पढ़ने से समझ आएगी, उनकी तहरीर भी पढ़ने से समझ आ जाएगी. So when I checked, so I found that this is not this is not the writing of that particular writer. So मैंने उनसे पूछा ये कहाँ से उठाया है, तो वो नहीं बता पाए. ठीक है, नहीं बता पाने का मतलब ये कि you have done plagiarism. ठीक है, अगर आपने कहीं से उठाया तो बताए ना भाई, फिर बाद में accept किया. So that is called plagiarism in examination. क्या आप किसी और का कोड किसी और में डाल देते हैं, या आप रिसर्च में किसी और के रिसर्च पेपर आपने पढ़े वहाँ से उसको उठा के आपने अपने खाते में डाल दिया, यानी कि आपने मेंशन नहीं किया कि मैंने ये कहाँ से लिया, किस पेज से लिया, किस जर्नल से उठाया है, आपने ये मेंशन नहीं किया. तो इसका मतलब आप इसे अपना क्लेम कर रहे हैं कि मेरी अपनी फाइंडिंग्स है, दिस इज प्लेजरिज्म. जब डालेंगे आप प्लेजरिज्म में आ जाएगा, और बाद अवकात हम वर्ड टू वर्ड लिख देते प्लेजरिज्म, यानी कि इतना भी हमें तौफीक नहीं होती कि हम इसके वर्ड्स को चेंज करें, हम एज इट इज लिख देते हैं. सो दीज ऑल आर क्लबिंग इन द कैटेगरी ऑफ प्लेजरिज्म. इट इज हाईली यू नो यू कैन से समथिंग दैट इज that should be forbidden. यही तो शॉर्टकट के जमीन में आता है कि लोग शॉर्टकट करके आगे बढ़ने के चक्कर में होते हैं, नकल कर ली, जैसे कॉपी एग्जाम से नकल करते हैं हम लोग कॉपी एक दूसरे से, प्लेजरिज्म. यस एनी अदर क्वेश्चन, टाइम इज वेरी शॉर्ट, वी हैव ओनली 4 मिनट्स. दिस इज एक्चुअली नॉट फॉर ओनली माय एग्जाम पेपर, फॉर ऑल पेपर्स एंड इन योर रियल लाइफ एज वेल. आगे चल के अल्लाह ताला करेगा आप लोग आगे बढ़ेंगे तो यू विल नीड टू राइट आर्टिकल्स, यू विल नीड टू राइट रिसर्च पेपर्स, यू विल नीड टू राइट एंड दिस रिसर्च पेपर विल बी रेड ऑल ओवर द वर्ल्ड. आप किसी जर्नल में, इंटरनेशनल जर्नल या HSC रिकग्नाइज जर्नल में अपना कोई आर्टिकल भेजते हैं कि छप जाए तो ऐसे थोड़ी छापेंगे, वो बाकायदा आपका प्लेजरिज्म चेक करेंगे, सब कुछ चेक करेंगे फिर छापेंगे. अगर आपको प्लेजरिज्म पकड़ा गया तो आप उस जर्नल के लिए तो बैंड हो गए, आपको बैन कर दिया गया कि ये दिस पर्सन हैज दिस पर्सन इज नॉट द राइट पर्सन, राइटर इज द ऑथर इज नॉट द राइट ऑथर, ही हैज प्लेजराइज्ड एंड ही इज अ चीटर. तो वो आपको दोबारा आपका आर्टिकल कभी नहीं लेंगे.
आपके दरवाजे, आपके लिए वो दरवाजे बंद कर चुका है, और हो सकता है वो आगों को भी बता दे, ठीक है। तो इसीलिए बहुत एहतियात करनी होती है कि अवॉइड प्लेजरिज्म। प्लेजरिज्म इज अ वेरी सीरियस क्राइम और वेरी सीरियस ऑफेंस, रेपुटेशन खराब कर जाता है, जो इंसान सालों साल में बनाता है वो सब खत्म हो जाता है। यस, एनी अदर क्वेश्चन? वी हैव ओनली 3 मिनट्स। सर, वर्ड प्ले जो है वो फॉर्मल लैंग्वेज में भी यूज होते हैं? वर्ड प्ले एक्चुअली देखे ना, नाम ही उसका देख ले, वर्ड प्ले, प्लेइंग विद वर्ड्स, तो ये डेफिनेटली फॉर्मल में नॉर्मली नहीं होता, ये असल में ह्यूमर, इट इज यूज्ड फॉर ह्यूमर, जॉक्स, एंड व्हेन वी वांट टू कन्वे आवर यू नो मैसेज टू समवन एल्स इन अ वेरी डिफरेंट वे, मींस इट इज अ कंट्रोल ओवर लैंग्वेज, योर कंट्रोल ओवर लैंग्वेज। देयर आर मेनी ओकेजंस व्हेन वी प्ले, वी हैव टू प्ले विद वर्ड्स, ठीक है, इन ऑर्डर टू प्रोवाइड अम्यूजमेंट, इन ऑर्डर टू प्रोवाइड लेसन, इन ऑर्डर टू प्रोवाइड गिव समथिंग वेरी स्पेशल, सो वी प्ले विद वर्ड्स। फॉर्मल कॉन्टेक्स्ट में भी अगर आपको लग रहा है कि आप किसी वर्ड्स को मैनिपुलेट कर सकते हैं तो वो अलग बात है, लेकिन नॉर्मली इसको हम मुख्तलिफ, देखिए फॉर्मल लैंग्वेज का इस्तेमाल ज़्यादा 10% आप काम करते हैं, 90% वी यूज इन फॉर्मल लैंग्वेज। आपको पता है कितना होता है हम लोग के अपने बड़ों से हम बात कर लेते हैं, अपने साझा कराम से हम बात कर लेते हैं, ज़्यादा तो हम आपस में अपने दोस्तों से, अपने कोलीग से, अपने घर वालों से बात करते हैं, वी आर वेरी इनफॉर्मल विद देम, वी आर इनफॉर्मल विद देम, बट व्हेन वी टॉक टू फॉर्मल पीपल सो वी थिंक अ लॉट एंड वी ट्राई टू यूज वर्ड्स अकॉर्डिंग टू देयर कैलिबर, अकॉर्डिंग टू देयर स्टेटस, ऐसे ही होता है ना। अब टाई कितना हम पहन के, 3-piece सूट कितना पहन के बैठते हैं हम लोग, सिर्फ और सिर्फ इंटरव्यू के लिए, खास जगह पर जाने के लिए पहनते हैं, अदरवाइज वी नॉर्मली यूज कैजुअल ड्रेसेस। वही हाल इसमें लैंग्वेज में भी होता है। Yes, we have only 1 minute. Any question? So how were today's sessions? Yes, can you answer to my question?